সর্বং ধরে জয় জগন্নাথ শাস্ত্র দাহাষ্টলোজির নূতন অধ্যায়ক মু জ্যোতির্বেদ পণ্ডিত অজিত কুমার দাস বলে নানা স্বাগত জনাউছি। দর্শক বন্ধু, আজির কার্যক্রমে আমি আলোচনা করিবা এক সুন্দর বিষয়বস্তু, বিষয়বস্তুর নাম হেউছি কোন দর্শক বন্ধু, না সরকারি চাকরি যোগা সম্পর্কে এবং প্র্যাকটিক্যাল আমি চিত্র মাধ্যমে বা কুণ্ডলী মাধ্যমে বুঝিবা। দর্শক বন্ধু, কিপরি এ যোগ সংগঠিত হুয়ে এবং এহা সহিত অন্যান্য কোন স্থিতি রয়েছে সরকারি চাকরি খণ্ডে পাইবা পাই বা চাকরি খণ্ডে পাইবা পাই জীবনের সে যোগ থিলে সহজে মিলিথায় সরকারি চাকরি, সেই বিষয়ে সম্পূর্ণ ভাবে আসন্তু আলোচনা করিবা। দর্শক বন্ধু, যদি আম ভিডিওটি আপনার ভালো লাগে তাহলে লাইক টিয়ে করিবে এবং অন্য মানক নলেজ পাই আম ভিডিওকু শেয়ার করিবে। যদি আপনার এপর্যন্ত আম চ্যানেলকু সবসক্রাইব করি না তাহলে সবসক্রাইব করিবা করিবা সহিত সাইটে আসুথিবা বেল আইকনকু দবাই দেবে, কারণ এইভাবে জ্যোতিষ ভিত্তিক কার্যক্রম বা বাস্তু ভিত্তিক কার্যক্রম আমি যেতবে আম চ্যানেল অপলোড করিবু সর্বপ্রথমে আপন দেখি পারিবে। আসন্তু দর্শক বন্ধু, এবে কার্যক্রম আরম্ভ করিবা। দর্শক বন্ধু, প্রত্যেক ব্যক্তি চাহান্তি সুখ সুবিধায় রহিবা পাই, ভাল ঘর খণ্ডে, ভাল চাকরি খণ্ডে এবং ব্যাঙ্ক ব্যালান্স অধিক কেমিতি রহিব এবং সমস্তঙ্কর ইচ্ছা থাকে এবং সমস্তঙ্কর সব ইচ্ছা পূরণ হয়ে নথায়, কারণ ভগবান কিছু না কিছু কমি রাখিথান্তি বা যদি কমি ন রাখিবে জীবনরে আপন কর্ম করিবে নাহি, অলসুয়া হয়ে যাবে, তেণু প্রত্যেক ক্ষেত্রে ভগবান কিছু কমি রাখিথান্তি, তেণু সেই কমিকু পাইবা পাই জীবনরে সংঘর্ষ মধ্যে আপন করিছন্তি বা করিথান্তি। এহা ছড়া ব্যক্তির পারব্ধ কর্মর কিছু যোগ থাকে এ জন্মরে তোমাকে কিছু সফলতা দেবা পাই। দর্শক বন্ধু, সরকারি চাকরিটিয়ে সমস্তক ভাগ্যরে নথায়, কিছু কিছু লোকক ভাগরে লকি প্রসন্নক ভা জীবনরে রহিতায়, বেলে বেলে মানুষ বহুত ট্যালেন্টেড হেলে মধ্য সরকারি চাকরি পাই পারে নাহি, এমিতি জীবনের অনেক উদাহরণ রয়েছে। আপন দেখিবে নিউজরে, সোশিয়াল মিডিয়ারে, এক বর্ষ পূর্বরু পুরীরে জনে মেধাবী ছাত্র যাহাকি পাগল হয়ে বলুলে তাঙ্ক সাঙ্গ মানে তাঙ্কু ধরি আনি কটক বড় মেডিকালরে আডমিশন করিছন্তি, তেণু জীবনরে সিয়ে এতে মেধাবী হই তো তা মানে নুয়ে যে সিয়ে কর্ম করি নাহান্তি, কর্ম করিছন্তি কিন্তু তাঙ্ক ভাগ্য তাঙ্কু সাপোর্ট করিনি, তাকু সময় মধ্যে সাপোর্ট করিনি, যাহা ফলরে পরিশেষরে সে ডিপ্রেস হই পাগল হই যাইছন্তি। তেণু এমিতি অনেক উদাহরণ রহিছি আম জীবনরে, তেণু যেউ ব্যক্তি মানকর ভাগ্য সাপোর্ট করুথায়, কর্ম সাপোর্ট করুথায়, তাহলে সেই ব্যক্তি মানে জীবনরে সফলতা পাইথান্তি। তেণু সরকারি চাকরি ক্ষেত্রে আপনার সফলতা পাইবাকু হেলে জন্ম কুণ্ডলীর যদি গ্রহমানঙ্কর স্থিতি বলবান অছি এবং আপনার নবম ভাব দশম ভাব যদি বলবান অছি এবং লগ্ন ভাব পঞ্চম ভাব যদি বলবান রহিছি, তাহলে জানিবে যে চাকরি খণ্ডে পাইবা পাই সহজ হইতা, কারণ লগ্ন হেউছি আপনার শরীর, আপনার ব্যক্তিত্ব এবং আপনার পরিশ্রম, পঞ্চম হেউছি আপনার জ্ঞান, আপনার বুদ্ধি বিবেক সেঠু মধ্যে বিচার করা যায় এবং নবম হেউছি আপনার যেউ কুহন্তি ল এবং দশম হেউছি আপনার কর্ম। এই ভাবগুড়িক ছড়া অন্যান্য সহযোগী ভাবগুড়িক মধ্যে রয়েছে, তেণু এমানে হেউছন্তি মুখ্য ভাব প্রত্যেক ক্ষেত্রে। তেণু জীবনরে সফলতা পাইবা পাই খালি চাকরি খণ্ডে নুহে, যেউ ব্যক্তি মানে সফলতা
रहिचि बा जेउ व्यक्तिंकर देखिबे सेही व्यक्ति निश्चित प्रकार एमिति किछि भल योग रहिचि एवं जीवन रे सफलता सेते बेले हुए जेतबेले आपनकर समय आपनकु सपोर्ट करूथाय आपनकर दशा आपनकु सपोर्ट करूथाय आपनक अंतरदशा आपनकु सपोर्ट करूथाय ए बिना दशा रे जनकु भलरे केबे सफलता मिलि पारिबो नाही। आपण हुए तो बहुत टैलेंटेड अछंती किंतु करियर रे आरंभरो आपनकर खराब समय चलिछ जहा फलरे जदि भी खंडे चाकरी करिछंती संघर्षमय पुनः रहुतिबो। चाकरी क्षेत्र रे विभिन्न प्रकार समस्या सम्मुखीन हेउथिबे जीवन रे अनेक समस्या रो सम्मुखीन मध्य आपण हेउथिबे तेणु जेउ व्यक्ति रो पाठ पढा समय रो भलो समय गुडीक चालू थाए चाकरी करिबा पूर्व रो भलो समय आरंभ होई जाय थाए जानिबे जे ता जीवन रे करियर क्षेत्र रे अनेक गुडीक सफलता थाए। सरकारी क्षेत्र रे रविंकर भूमिका अनेक रहिछि रवि जन्म कुंडली रे जदि दशम स्थान रे बसी छंती ताहाले चाकरी खंडे पाइबा पई सहज होइता जदि उच्च स्थान रे रहिछंती ताहाले मध्य चाकरी खंडे पाइबा पई सहज होइता। एहा छोडा अन्यन शुभ स्थान रे लग्न अनुजाई बसी दिबे ताहाले मध्य सफलता सहज रे मिले से मित्र घरे बसी थांती थांतु ना कहि कि मूल त्रिकोण घरे बसी थांतु ना कहि कि ना उच्च स्थान रे बसी थांतु ना कहि कि किछि ना किछि आपन को सपोर्ट मिलिबो सरकारी क्षेत्र रे। एहा छोडा सहयोगी ग्रह माने रही चंती मंगल रही चंती बृहस्पति रही चंती जहाँ को कहते हमार स्टेट गवर्नमेंट पाई मध्य चंद्रमा को देखा जाए एवं बुद्ध को मध्य देखा जाए कारण बुद्ध हेउची प्रत्येक काम पाई आपणकर जो ज्ञान टैलेंट आपणकर जो जहाँ को कहते इंटेलिजेंस तेणु बिना बुद्ध रे सहज रे कर्म खंडे पाइबा पाई बा सफलता पाइबा सहज होई न थाए। दर्शक बंधु एहा छोडा शनिकर भूमिका मध्य अधिक रहिछि शनि हेउछन्ति सेवाकारक ग्रह सब कर्मर मालिक हेउछन्ति किए ना शनि जदि जातकरे रवि शनि भलरे रहिछन्ति ताहले कर्मखंडे भलरे आपनकु मिले एवं जातकरे देखिबे जे रवि एवं शनिकर संबद्ध जदि रहिछि संबद्ध अर्थात शनि रविंकु देखुछन्ति रवि शनि योग होइछन्ति किंबा सेमानंक मध्यरे व्यवधान अर्थात रवि जोंटि बसिथिबे शनि तांक थारु दशम स्थान रे बसिथिबे किंबा शनि जोंटि बसंतो शनि ताक थारु चतुर्थ स्थान रे बसिथिबे एही भली चतुर्थ दशम तृतीय एकादश पंचम नवम एमिति जदि व्यवधान रहिछि एवं जन्म कुंडली रा कुंडली छड़ा नवांश कुंडली गोटे मध्य अछि नवांश कुंडली रे जदि भी रवि शनिंकर संबद रहिछि दशमांश कुंडली रे जदि शनि रविंकर संबद रहिछि ताहाले चाकरी क्षेत्र रे अनेक गुड़िए सुविधा मिलिथाय विशेष करी सरकारी क्षेत्र रे मिलिथाय। दर्शक बंधु एबे आसंतो प्रैक्टिकल आमे देखिबा जातकंकर जन्म एही जातक देखंतो जातककर जन्म हेउची 25/6/1993 मसिया 4:44 ए प्राप्त समय जन्मस्थान हेउची कोन ना मयूरभंज जन्मस्थान हेउची मयूरभंज देखंतो जातक रे मिथुन लग्न देखंतो जन्म कुंडली रे रवि मिथुन लग्न रे बसिछंती एवं शुभ स्थान रे बसिछंती बुद्धंक घरे बसिछंती
रविंकर बुधंक सहित मित्रता थाए एवं एही जातक रे देखंतो कर्मर मालिक हेउचंती किए ना बृहस्पति जन्म कुंडली रे चतुर्थ स्थान रे बसी कर्म भाव को देखुचंती ता अर्थ जोटी शुभ दृष्टि पड़े से जागा रे वा से भावर गुण अधिक बढ़ी जाए जा फल रे से कर्म भाव को देखुचंती एवं जातकर लक लकर ग्रह हेउचंती शनि जन्म कुंडली रे नवम स्थान रे मूल त्रिकोणी घरे तांको निज सो स्थान रे रहिचंती एवं ए लग्न पई अत्यंत शुभ ग्रह मिथुन लग्न पई जदि आमे ज्ञानर कथा देखिबा एही जातक रे जे कि पंचम भावर अधिपति हेउचंती शुक्र देखंतो जन्म कुंडली रे से एकादश स्थान रे बसी छंती एकादश स्थान रे रही शुक्र से मेष राशि रे बसी छंती तांको निज घर को देखु छंती पंचम भाव को ता अर्थ ज्ञान सपोर्ट करूची एइठे पंचम भाव शिक्षा सपोर्ट करूची यांको एवं भाग्य मध्य यांको सपोर्ट करूची आपण देखंतो शनि तांका निज स्वगृह रे रही चंती एवं कर्मर भावर ग्रह जे के बृहस्पति तांकर निज घर को देखु चंती एवं रवि मध्य लग्न रे रही शुभ रे रही चंती एवं यांको जीवन रे जदि देखिबा ये दुईटी चाकरी छाड़ी सारी लेनी एबे मध्य गोटिए गवर्नमेंट जॉब करिछंती एबे मेडिकल जाकु कोंती मेडिकल फील्ड रे काम मध्य करुछंती सरकारी डाक्टर खाना रे ये काम करुछंती 2013 मसिया ठारो जून मास रो अंकर रवि महादशा आरंभ हेला एवं 2019 मसिया जून मास पर्यंत रवि महादशा चलिला एवं सही समय भितरे यांकर समय यांको सपोर्ट कला एवं जन्म कुंडली रे भाग्य यांको सपोर्ट करूची एवं यांकर ज्ञान यांको सपोर्ट करूची एवं यांकर कर्म यांको सपोर्ट करूची जाहा फलरे ये चाकरी खंडे सहजरे यांको मिलेची कारण सरकारी क्षेत्र रे ग्रह जे की रवि फलरे रही चंती बृहस्पति निज घर को दशम भाव को देखु चंती एवं शनि देखंतो भाग्य स्थान रे रही तांको निज घरे बसी चंती शुक्र एकादश रे रही पंचम बा शिक्षा भाव को देखु चंती ता अर्थ से जे शिक्षा ग्रहण कले से शिक्षा रे से चाकरी खंडे पाइले एवं मंगल षष्ठ भाव चाकरी रा मालिक तृतीय पराक्रम भाव रे चंद्रंग सहित जोग होई मंगल मध्य देखु चंती तांका सो निज घर को चाकरी रा घर को एवं दशम स्थान को भी मंगल देखु चंती ता अर्थ दशम हेउची कर्म षष्ठ हेउची चाकरी एमानंक सहित संबद रहिची जातक रे मंगल षष्ठ स्थान को देखु चंती मंगल दशम स्थान को देखु चंती अष्टम दृष्टि रे तेनु जेहेतु एही प्रकार जोग रहिचे जातकर अनेक प्रकार शुभ जोग रहिचे एबे तांकर समय तांकु सपोर्ट करूची रवि महादशा आरंभ होईचे कारण जदि समय आपनकर सपोर्ट करूथिबो क्यारियर आरंभ रे शुभ दशा गुडीक चालीथिबो एवं चाकरी पाइबा पई जो दशा गुडीक चालूथिबो ताहाले चाकरी खंडे मिलिबो तेणु जेतबेळे यांकर पाठ पढ़ा सरिला से समय को रवि महादशा चालूथिला एवं जा फल रे सरकारी क्षेत्र रे यांकु सफलता मिलिछि एवं ओएस पई प्रिपेयर हेउचंती समय त कहिबो से ओएस पाइबे कि नाही जदि एही जातक आपण अन्याय जोग पाउछंती
बा निश्चित भावे कमेंट करी लेखंतु आम वीडियो रे कमेंट माध्यम रे लिखिबे एवं आपण आउ किछि जानिबा पई चाहुछंती मध्य कमेंट रे लिखिबे आशा करे यही कार्यक्रमटी आपण को निश्चित भावे भल लागितिबो आज पई यतिकि पुणी एक नूतन कार्यक्रम रे मु आपनक सहित भेट हेबे सेति पर्यंत मते विदाय दियंतु रहुछि नमस्कार जय जगन्नाथ जय श्री राम।